अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो आज मैं आपको बना के दिखाऊंगा पापड़। तो हम उसके लिए करते हैं शुरू। क्या करना है ये ओए उठा के सीधा। यार गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कोई अच्छा सा कमेंट करिएगा। तो सबसे पहले हमने पापड़ लेने हैं। पापड़ जो शहर में आम दुकानों से मिल जाते हैं अक्सर। तो पापड़ को हमने रखा है यहाँ पर। तो अब हम निकालेंगे इनसे ही मैं आपका सिर फाड़ के कत्ल करूंगा। तो पहले हम इसको करेंगे साफ। तो हमने यहाँ पर लगा देंगे आग। आग हमने रखना है तकरीबन इतनी सी। कैमरा मैन ने आपको दिखाया कितनी रखनी है आग। इतनी रखनी है। बाद में हमने लेना है घी। तो इसमें काम है, मैं लेकर आता हूँ। तो हम ले आए हैं घी। ये देखो ताज़ा लाए हैं, फ्रेश। तो हमने डायरेक्ट तो डालना नहीं, अब इसको पहले काटेंगे। तो आपने बताना है कि पापड़ को इंग्लिश में क्या कहते हैं। कमेंट में आपने जरूर बताना है। पहले हम डालेंगे घी। ये इधर कैमरा मैन दिखाए। ये देखो ऐसे ही निकल रहा है जैसे मक्खन हो। ये तो बहुत कम लग रहा है, तो हम इसमें से ऐड करेंगे। इसमें थोड़ा इंग्लिश मैन है ना यार, ये तो दो हाथ हैं और काम इतने। कैमरामैन ये पकड़ेंगे आप। तो हमने डाल लिया घी। हम होने देंगे इसे गरम। बहुत है घी कैमरामैन। ये हमारे पापड़ है, तो हम रेडी करते हैं जिसमें हमने रख लिए। हमने लिए प्रांत। इसमें हम रखेंगे ये कागज। ये किसकी राइटिंग है यार? ये कीड़ों वाली राइटिंग है, ऐसी तो मेरी भी नहीं है यार। गाइस आप बताओ, आपके घर में से ऐसी राइटिंग किसकी हुआ करती थी? आप कमेंट में बताएं। अगर आपने देखना है ये गर्म हो गया है कि नहीं, तो वो कैसे देखना है? आपने पहले इसमें से एक पापड़ उठाना है। ये देखें, ये इसमें डाल देना है। अगर ये गर्म हुआ तो ये बन जाएगा जल्दी से। ये देखो घी गर्म नहीं है, इसलिए ये नहीं हो रहा। जब घी गर्म होगा तो जब मैं आपको ये दिखाऊंगा। ये देखो जैसे जैसे घी गर्म हो रहा है वो हो रहा है। ये देखो जैसे ये गर्म हो रहा है ना, ये हो रहा है। देखा मेरी तरफ इधर दिखाएंगे आपने। ये देखो ये हुआ। अब हमने इसे निकालना है। ये निकाल लिया। अब हम लेंगे काफी सारे। ओ यार
ये तो नीचे गिर गए, गंदा हो गया था। अब हमने डाला इसमें घी में, देखो अब गर्म हो गया तो ये 10 जब ही बनेगा। और हमने सारों को एक दफा में निकालना है, कोई ऐसा ना हो कि आप आधे निकालें और आधे उसमें रखें और वो सारे सड़ जाए, तो ऐसे नहीं करेंगे हम। तो हमने इनको अच्छे से घी निकालना है, क्योंकि घी इसमें ज़्यादा लग जाता है तो कागज गीला हो जाता है, तो इसलिए। ये देखो बन रहा है। अब मैं आपको ये स्पीड करना दिखाऊंगा। आपने यूं नहीं फेंकना, क्योंकि इसके छिलके, ये देखो ये सारे एक दफा में निकालने पड़ते हैं। अगर कोई 2 भी रह जाए तो वो जल जाते हैं, तो जले हुए कोई खाते नहीं है इतने, तो इसलिए आपने जलने नहीं देना। ये देखो ये गिर गया। आप पूछे बगैर बना रहे, आपको जुतियां पहनगी कैमरामैन। आ देखो कुट्टन वास्ते शानदार बेलन, इधर पैंदी कुट। चलो यार ये थोड़े से अब रख दें, क्योंकि गालियां पड़ेंगी हमको। इसको हम रखते हैं वापिस। अब हम आते हैं दोबारा। यार गाइस, आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दिएगा, और कमेंट में कोई अच्छा सा इमोजी और चलो गाइस, अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। तो आज के लिए आपको अल्लाह हाफ़िज़।